which is the smallest number should be subtracted from the ratio of 15:19 to get the ratio 3:4। तो मतलब 15:20 दे रखा है और हमें इसमें क्या सब्ट्रैक्ट किया जाए मिनिमम नंबर की रेशियो 3:4 हो जाए। तो हम मान लेते हैं x हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो 15 माइनस एक्स अपॉन 19 माइनस एक्स इक्वल टू 3:4 हो जाएगा। अब इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, 4 15 माइनस एक्स इक्वल टू 3 19 माइनस एक्स। 54 is 60 minus 4x is equal to 19 into 3 which is 57 minus 3x। अब 4x को माइनस 4x को राइट हैंड साइड ले जाएंगे, वैसे इधर ले आएंगे 57 को, 3 बचेगा और वो बचेगा x, तो x क्या आ जाएगा 3। तो मिनिमम नंबर क्या है हमारा 3 which is ऑप्शन डी।